अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अरहम रसूल और आज मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं नवीद गेम्स को। और आज का हमारा एपिसोड है स्टील सीरीज़ के आर्कटिक प्रो वायरलेस हेडफोन्स। तो आज हम करेंगे इसके रिव्यू और साथ ही साथ अनबॉक्सिंग भी। अगर आपको ये ख़रीदने हैं यू कैन विजिट नवीद गेम्स विच इज़ लोकेटेड एट SS प्लाजा, कारखानो मार्केट, पेशावर। और अगर आप किसी बाहर के शहर से ताल्लुक़ रखते हैं you can contact us on our WhatsApp numbers which are given below. So I think without further ado, let's start the review of SteelSeries Arctis Pro Wireless headsets. तो फाइनली हम अपना बॉक्स खोल लेते हैं एंड इन द फर्स्ट लुक वी गॉट आवर आर्टिक प्रो वायरलेस हेडसेट्स। अगर कलर की बात कीजिए तो वाइट कलर जो कि बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट और बहुत ज़्यादा आई कैचिंग सा महसूस हो रहा है एंड ऑब्वियसली वाइट राइम्स विद PlayStation 5 सो नो डाउट इट्स लुकिंग गुड एज वेल। अब हम निकाल लेते हैं अपना ट्रांसमीटर। उससे पहले ऊपर एक ब्रांडिंग कार्डबोर्ड पड़ा हुआ था जिसके ऊपर हमारा स्टील सीरीज़ का लोगो था कट हुआ एंड हियर इट इज़ आवर वायरलेस ट्रांसमीटर। अब ये वायरलेस ट्रांसमीटर भी आप कह सकते हैं, इसे आप बैटरी चार्जिंग डॉक भी कह सकते हैं। सो इट्स जस्ट 2-in-1 काइंड ऑफ थिंग। सो इसे अब हम रख लेंगे ज़रा साइड पे। काफ़ी ज़्यादा प्लास्टिक रैप में आया। ओके, लेट्स सी व्हाट्स वी गॉट फर्दर। यहाँ पे हम हमारा एक एक्सेसरीज बॉक्स मिल जाता है हमें, जो कि हमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट चीज़ हम देखने को मिले। लाइक तकरीबन सब में ऐसे ही होता है। मैविक में भी इसी तरह नज़र आया था हमें बॉक्स, और उसके टेलो में भी नज़र आया था। एंड सेम बॉक्स वी आर गेटिंग इन SteelSeries Arctis Pro Wireless. So I don't think so there is much difference in the box style or even texture में भी, so they are kind of same. मैं ट्राई कर लेता हूँ कि इसे ओपन कर लेता हूँ। सो फाइनली काफ़ी ज़्यादा मेहनत और मुशक्क़त के बाद हमने अपने एक्सेसरीज वाला बॉक्स खोल लिया है एंड ऑन द टॉप ऑफ द बॉक्स हमें मिलते हैं कागजी कार्रवाइयाँ, जैसे हमें हमेशा ही नज़र आता है। सो यहाँ पे 2 बुकलेट्स मिले हैं। एक मिलता है आर्कटिक प्रो वायरलेस का आई थिंक इंट्रोडक्शन बुक, और आई डोंट थिंक सो कि इसके अंदर कुछ इतना ख़ास है बिकॉज सारी डिफरेंट लैंग्वेजेस लिखी हैं। उसके बाद हमें मिल जाता है आई थिंक ये रिव्यू बुक है आर्टिक्स प्रो की। सो आई थिंक सो ये भी काइंड ऑफ यूजलेस है राइट नाउ। इस रख दिया साइड पे। अब हमें मिलती हैं 4 डिफरेंट केबल्स, जिसके अंदर USB केबल, DC केबल और साथ ही साथ मोबाइल केबल एंड मोबाइल चार्जिंग केबल। ऐसी 4 डिफरेंट केबल्स मिलती हैं जो हमें हमारा आर्कटिक्स प्रो वायरलेस को सेटअप करने में हेल्प आउट करते हैं। उसके बाद इनसाइड द बॉक्स हमें और क्या मिलता है, लेट मी सी, फरोल लेते हैं चीज़ों को। फरोल मीन लेट्स फाइंड थिंग्स आउट के अंदर और क्या है, पंजाबी का लफ्ज़ है बिकॉज ओके। यहाँ पे हमें भाई साहब हमारी बैटरीज मिलती हैं। मैं इन्हें ज़रा रैपर में से निकालने की ट्राई करा था, जैसे इट इज़। और यहाँ पे हमें मिल जाती है हमारी स्टील सीरीज़ की बैटरी, लिथियम बैटरी। और इसके साथ साथ आपको एक और चीज़ बताता जाऊँ कि इसके साथ 2 बैटरीज आती हैं, वन विच इज़ प्रेजेंट इन साइड द आर्टिक्स प्रो हेडसेट्स और एक जो इस टाइम मेरे हाथ में है। यानी इस टाइम आपको टोटल 2 बैटरीज मिलती हैं विद आर्टिक्स प्रो वायरलेस हेडसेट्स, विच इज़ ग्रेट थिंग बिकॉज एक बैटरी से आपका काम बनने नहीं वाला। और मार्केट में आई डोंट नो कि करंटली क्या सिचुएशन है इन बैटरीज़ की, कि आपको अवेलेबिलिटी अभी ईजीली होगी या नहीं होगी। आई एम नॉट प्रीटी श्योर अबाउट दैट। सो दैट्स इट, यही था हमारे एक्सेसरीज बॉक्स में। लेट्स गो टुवर्ड्स द हेडसेट्स। सो स्टार्टिंग ऑफ विद आवर वायरलेस ट्रांसमीटर, और ऑब्वियसली सारी गेम में इसलिए की है, विदाउट दिस आपका आर्कटिक्स प्रो वायरलेस हेडसेट किसी ना काम का है। सो अगर इसकी बिल्ड की बात कीजिए तो नो डाउट बिल्ड बहुत अच्छी बनी हुई है। और फ्रंट के ऊपर हमें यहाँ पे वॉल्यूम एडजस्टमेंट व्हील देखने को मिल जाता है। साइड के ऊपर कुछ नहीं है। नीचे बॉटम के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स लिखी हुई, इंक्लूडिंग वोल्टेजेस और मेडन्स और इस तरह करके सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। डॉल्बी ऑडियो, दैट्स इट। और बैक के ऊपर हमें काफ़ी सारे पोर्ट्स देखने को मिलते हैं। लेट्स सी कौन कौन से पोर्ट्स हैं। सो वी गॉट लाइन इन, लाइन आउट, DC जो कि पावर के लिए, USB जो कि आप अपने USB मोबाइल से PC के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ऑप्टिकल इन और ऑप्टिकल आउट, आई थिंक सो ये डॉल्बी के लिए हैं। सो ये तब हमारे पोर्ट्स थे और ये था हमारा ट्रांसमीटर। लेट्स मूव टुवर्ड आवर हेडसेट्स। सो हियर इट इज़ आवर हेडसेट्स, और ये कुछ करता है, मैंने हेडफोन तोड़ा नहीं है, आई प्रॉमिस। और ये थे हमारे भाई साहब हेडसेट्स, और इनको अब हम बिल्कुल ऐसे चेक करेंगे कि भाई साहब क्वालिटी कैसी है। सो अगर क्वालिटी वाइज की जाए तो बेंडिंग क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा है, और काफ़ी ज़्यादा बेंड कर चुका हूँ मैं इसे, यानी काफ़ी ज़्यादा बड़े सर वाला इंसान भी इसे क्वाइट ईजिली पहन सकता है। साइड के ऊपर यहाँ पे हमारे पास स्टील सीरीज़ की ब्रांडिंग हुई है, एंड सीरियसली अगर बताऊँ तो वाइट कलर इज़ जस्ट ब्यूटीफुल, लाइक बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत वाइब्रेंट लग रहा है, एंड विद ब्लैक फिनिशिंग। सो
नो डाउट ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन इज़ ऑलवेज ग्रेट, एज यू नो कि प्लेस्टेशन 5 का भी काइंड ऑफ सेम कॉम्बिनेशन है। सो हमें यहाँ पे देखने को हमारे वॉल्यूम एडजस्टमेंट मिल जाती है। यहाँ पे हमें भाई से हमारे ऑन ऑफ के बटन्स मिल जाते हैं, ब्लूटूथ के बटन्स हैं यहाँ पे यूएसबी के भी हैं, और सारे वॉल्यूम व्हील भी मिल जाता है हमें यहाँ पे। और साथ ही साथ हमें ऑक्स की भी मिला है इस दफ़ा, ऑक्स, और डायरेक्ट अगर आपने चार्ज करना तो उसके लिए भी पोर्ट बना हुआ है, डायरेक्ट चार्जिंग पोर्ट, सो यू कैन चार्ज योर बैटरीज विदाउट पुटिंग दोज इनटू द डॉक। और उसके साथ साथ हमें हमारा माइक मिल जाता है यहाँ पे। सो इफ़ यू पुल दैट आउट आपका माइक बाहर भी आ जाएगा। और अगर यहाँ पे कुशन्स की बात कीजिए, ऑब्वियसली कंफर्टेबिलिटी इज़ द थिंग, तो कुशन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, सॉफ्ट कुशन्स लगाए हुए हैं इस पर। एंड ऑब्वियसली हर हेडफोन्स में काइंड ऑफ इसी साइज़ के आते हैं, बट इट ऑलवेज डिपेंड्स ऑन द क्वालिटी, कि साइज़ तो इतना ही होता है बट बाय द टाइम आपके कुशन्स बहुत ज़्यादा थिन हो जाते हैं। सो दैट्स द मेन प्रॉब्लम। सो नो डाउट कुशन्स की क्वालिटी ऑब्वियसली एज यू नो स्टील सीरीज ऑलवेज विनिंग द रेस इन द क्वालिटी, सो नो डाउट। और यहाँ पे आपको एडजस्टमेंट बैंड देखने को मिल जाता है कि यहाँ पे आप अपने सर के हिसाब से इसे टाइट कर सकते हैं कि आपका हेडफोन्स बिल्कुल भी आपको अनकम्फर्टेबल फील ना कराएं। जहाँ मर्जी चाहे आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर हेड। सो नो डाउट बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है, एज लॉन्ग एज आप इसे आफ्टर लूजिंग योर गेम दीवारों में ना मारें। सो ये था हमारे SteelSeries Arctis Pro। लेट्स गो टुवर्ड्स द रिव्यू। सो व्यूअर्स, लेट्स ड्रॉप डाउन टू द रिव्यू ऑफ Arctis Pro Wireless हेडसेट्स। ऑब्वियसली हमने अनबॉक्सिंग भी कर ली, उसके हर चीज़ हमने देख ली कि बॉक्स के अंदर क्या क्या है, बट इट्स नाउ फॉर द गेम प्ले। अब ऑब्वियसली गेम प्ले से मेरी मुराद ये है कि इसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस क्या है एंड व्हाट मेक्स इट मोर स्पेशल। ऑब्वियसली एक हेडसेट है, हेडसेट से हर चीज़ हर कोई एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि वायरलेस हेडसेट हैं तो इसकी बैटरी टाइमिंग एक्सपेक्ट अच्छी कर रहे होते हैं लोग, लाइक जो बेसिक चीज़ें होती हैं लोगों के माइंड सेट्स में कि हाँ इसकी बैटरी टाइमिंग अच्छी होनी चाहिए, ऑडियो क्वालिटी मैटर करती है, एंड स्पेशली फॉर द गेमर्स कि आपको बिल्कुल लेटेंसी रेट ज़ीरो होना चाहिए। लेटेंसी रेट मीन्स कि आपको रिएक्शन जो गेम के अंदर ऑडियो आ रहा है फ़ौरन से वही ऑडियो रिसीव हो विदाउट एनी लैग, बिकॉज इन द वायरलेस हेडसेट्स मोस्टली हम देखते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा लैग मिलता है। बट नाउ टॉकिंग अबाउट द Arctis Pro Wireless जो कि PlayStation 5, PlayStation 4 और PC के साथ कंपेटेबल है, they provide you a dual RF technology provides with rock solid 2.4 gigs of wireless lossless audio for gaming combined with Bluetooth connectivity for mobile devices. So obviously इसे elaborate मैं इस तरह करूँगा कि इस दफ़ा Arctis Pro Wireless के साथ dual RF टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर आप वायरलेस जो कि अपनी गेमिंग के लिए आप एक तरफ यूज़ करें, उसके साथ ही साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी है जिससे आप अपने मोबाइल के ऊपर भी सडनली अगर कोई कॉल आ जाती है, कोई म्यूज़िक आप कहते हैं गेम को पॉज करके मैं म्यूज़िक सुनना चाहता हूँ, तो दोनों को आप एट ए टाइम साथ साथ मैनेज कर सकते हैं एंड विदाउट एनी सर्टन प्रॉब्लम्स। आप 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की वायरलेस कनेक्टिविटी के साथ विदाउट एनी डिस्टॉर्शन, विदाउट एनी लेटेंसी इशू अपनी गेमिंग को, अपनी मूवीज़ को और अपने हर एक ऑडियो वर्किंग थिंग को क्वाइट ईजिली इंजॉय कर सकते विदाउट एनी डिस्टर्बेंस। उसके साथ ही साथ अब आ जाता हम अपनी ऑडियो क्वालिटी के ऊपर। हमने बात कर ली है वायरलेस के ऊपर, नाउ इट्स टाइम फॉर सम ऑडियो क्वालिटी एज वेल। सो अगर ऑडियो क्वालिटी की बात की जाए तो इस दफ़ा Arctis Pro Wireless हैज़ यूज्ड प्रीमियम हाई रेजोल्यूशन स्पीकर्स विद 50% लेस नियो डायनामिक मैग्नेटिक रिप्रोडक्शन ऑफ अ फुल एक्सपेंसिव frequency range of 10 to 40,000 hertz with stunning realism and clarity. अब obviously ये चीज़ तो बॉक्स के पीछे लिखी हुई थी तो मैंने आपको पढ़ के सुना दी, but what's the reason behind it? अब इसमें elaborate किया गया कि इस दफ़ा Arctis Pro Wireless ने 50% larger neo dynamic magnetic reproducing speakers को यूज़ किया गया है ताकि आगे पूरे के पूरे एक्सपीरियंस को और ज़्यादा इन्हांस किया जाए एज़ कम्पेयर टू प्रीवियस Arctis Pros। ऑब्वियसली जितने ज़्यादा डेप्थ के अंदर आपकी ऑडियो होगी, जितनी ज़्यादा क्लियर होगी, इट विल गिव यू एन ऑसम इमर्स इनटू योर गेम, इनटू योर मूवी और एनीथिंग एल्स। सो नो डाउट अगर इस दफ़ा आप हेडसेट्स की बात की जाए, इनके स्पीकर्स की बात की जाए, सो नो डाउट Arctis Pro इज़ ट्राइंग टू गिव यू द बेस्ट थिंग इन द बेस्ट प्राइसेस। अब हम आ जाते हैं थोड़ा कंफर्टेबिलिटी की तरफ एंड थोड़ी लुक्स की तरफ भी। ऑब्वियसली Arctis Pro Wireless नो डाउट Arctis Pro का वाइट और ब्लैक कलर दोनों ही बहुत ज़्यादा प्यारे लगते हैं एंड आई गॉट माई हैंड्स ऑन वाइट, सो नो डाउट वाइट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। उसके बाद अब आ जाते हम लुक्स के ऊपर। नो डाउट लुक्स में बहुत ही ज़्यादा क्लैरिटी है, कोई भी हमें ऐसा नहीं मुझे वहाँ से पार्ट नज़र आया कि मैं कहूँ कि कहीं से
चाइना के हेडफोन्स लग रहे हैं, या कहीं से मैं कहूँ कि बहुत ज़्यादा यहाँ से बहुत ज़्यादा बल्की है, यहाँ से बहुत ज़्यादा अजीब है, यहाँ से बहुत ज़्यादा प्यारा है, बहुत ही ज़्यादा सिंक्रोनाइज्ड और बहुत ही अच्छा स्टाइल है। और आई डोंट थिंक सो कि कोई भी ऐसा पॉइंट है जहाँ से मैं कोई ऐसा नुक्ता निकाल सकूँ कि यार यहाँ पे मज़ा नहीं आया। सो नो डाउट हेडसेट्स आर एट द बेस्ट। और अगर यहाँ पे बात की जाए ऑन द बॉक्स थिंग्स की, so according to SteelSeries, they are providing luxurious lightweight aluminum alloy and steel construction to offer the maximum durability and the consistent fit. So no doubt, according to them, they are using lightweight aluminum alloy का मटेरियल यूज़ कर रहे हैं एंड साथ ही साथ थोड़ा सा स्टील भी यूज़ कर रहे हैं टू कीप दैट ड्यूरेबिलिटी एंड द कंसिस्टेंसी टू प्ले द गेम फॉर लॉन्ग आवर्स। अब हम आ जाते हैं अपने आर्टिक्स प्रो वायरलेस की बैटरी के ऊपर, ऑब्वियसली सबसे ज़रूरी चीज़। अब सबसे पहले मैं बताता जाऊँ कि आर्टिक्स प्रो वायरलेस के अंदर आपको इस दफ़ा 2 बैटरीज मिलती हैं, एक बैटरी जो आपके हेडफोन के अंदर ही होगी और एक बैटरी जो आपको अलहदा से एक्सेसरीज वाले बॉक्स में मिलेगी, जो कि मैंने आपको वीडियो के अंदर दिखाया। सो अब पर बैटरी आपको प्रोवाइड करती है 10 आवर्स ऑफ बैकअप। इट्स मीन आपके पास इस दफ़ा 2 बैटरीज हैं और अगर आपने दोनों को चार्जिंग पर लगाया हुआ है, इट्स मीन यू आर गोइंग टू गेट 20 आवर्स ऑफ बैकअप। अब ऑब्वियसली आई डोंट नो कि ऐसा कोई बंदा शायद ही होगा जो इसे 20 आवर्स तक लगातार यूज़ करेगा, बिकॉज अगर मेरे जैसा कोई यूज़र होगा तो एटलीस्ट 2 दिन तो आराम से निकाल लूँगा मैं विद 10 आवर्स ऑफ बैटरी टाइम। बिकॉज ज़्यादा से ज़्यादा भी अगर मेरा यूज़ होगा तो 15 आवर्स का हो जाएगा पर 2 डेज़, आई वुड से पर डे भी नहीं 2 डेज़ के हिसाब से। तो नो डाउट आपको इस दफ़ा 2 बैटरीज मिल रही हैं इन दिस बजट। आपको अलहदा से फ़िलहाल कोई भी बैटरी लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज आई थिंक सो 20 आवर्स आर इनफ। बट स्टिल अगर आपको लगता है कि आपकी 20 आवर्स कम है, इफ़ यू आर एडिटर और समथिंग एल्स, सो यू कैन बाय स्पेयर फ्रॉम एनी गेमिंग शॉप। सो ये था आज का हमारा रिव्यू ऑफ आर्क्टिस प्रो वायरलेस। होप सो आपको पसंद आया होगा। एस एम जस्ट रसूल, एयर आउट। सो ये था आज का रिव्यू ऑफ SteelSeries Arctis Pro Wireless। होप सो आज का रिव्यू आपको पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया है तो अपनी राय से नीचे कमेंट्स में आगाह भी कीजिएगा और सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड लाइक द वीडियो एज वेल। इसके साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर लीजिएगा ताकि अगर कोई भी नई प्रोडक्ट आए तो आपको सबसे पहले पता चल जाए। एज आई एम योर रसूल, एयर आउट।